गुड मॉर्निंग एवरीवन। बच्चों, हम पढ़ रहे थे नन्ही चिड़िया, जो कि हमारा चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। कुछ क्वेश्चन आंसर भी हमने इसके कर लिए हैं। अब आगे क्वेश्चन करेंगे। देखिए, उचित शब्द सुनकर रिक्त स्थान भरो। बीमार, सूरज, हंसी, थैली, चिड़िया। ये वर्ड हमें इन फिलिंग द ब्लैंक में भरने हैं। एक छोटी सी प्यारी सी नन्ही सी थी। कौन थी? चिड़िया। चिड़िया पे हमें 1 लिखना है। एक दिन निकले काफ़ी समय बीत गया। एक दिन बीमार या एक दिन सूरज निकले काफ़ी समय बीत गया। एक दिन हंसी निकले या थैली या खुशी। एक दिन सूरज निकले बहुत समय व्यतीत हो गया। सेकंड में क्या लिखेंगे? सूरज। हमारी फुदकू है। कैसी है? हमारी फुदकू बीमार है। हंसी, थैली या खुशी। हमारी फुदकू बीमार है। 4, खनकू ने सभी वस्तुएं एक में डाली। एक किस में डाली? एक थैली में डाली। 4 नंबर में क्या आएगा? थैली। चारों और का माहौल था। हंसी और खुशी का माहौल था। तो इसके 5 में पहले आएगा हंसी और खुशी। हंसी और खुशी दोनों आएंगी इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन, पढ़ो और सभी सही जोड़े बनाओ। सभी अलसाई आँखों से। बताओ कौन सा आएगा? पता नहीं वह कब ठीक होगी। थैली में रखी वस्तुओं को देखने लगे। फुदकू का इंतजार कर रहे थे। सभी फुदकू का इंतजार कर रहे थे। अलसाई आँखों से फुदकू का इंतजार कर रहे थे। हवा ने बताया कि उसे ठंड लग गई है। दोस्तों पर गर्व हुआ। फुदकू के घोंसले की ओर चल दिए। ये थैली में रखी वस्तुएं देखने लगे। पता नहीं वह कब ठीक होगी। क्या? हवा ने बताया कि उसे ठंड लग गई है। सेकंड को 4 से मैच करेंगे। वह हमें जगाने नहीं आई। वह हमें जगाने नहीं आई। पता नहीं वह कब ठीक होगी। वह दांतों से थैली उठाकर फुदकू के घोंसले की ओर चल दिया। फुदकू आश्चर्य से थैली में रखी वस्तुओं को देखने लगी। फुदकू को अपने दोस्तों पर